ओह वाव! ओह नो! इतने सारे खिलौने! ओह वाव! ये क्या? ये तो लग रहा है पानी वाला जहाज है। ओह वाव! ओह नो! ये क्या? ये तो लगता है जंपर है। ओह नो! ओह वाव! उसके बगल में तो लग रहा है जेसीबी है। ओह नो! ओह वाव! इतने सारे खिलौने! ये क्या? ये तो लग रहा है बैलगाड़ी है। ओह नो! ये क्या? ये तो रिक्शा वाले हैं। ओह वाव! जेसीबी! ओह नो! ये क्या? ये तो लग रहा है मोर है। ओह वाव! ओह नो! इधर तो बेबी डॉल भी सो रही है। ओह वाव! ओह नो! ये तो तितली भी दिख रही है। ओह नो! ओह क्या? ये तो लगता है भी ऑटो भी है। ओह नो! ओह वाव! रेलगाड़ी, हेलीकॉप्टर। चलो चलो अब मैं खरीदता हूँ। ओह नो! ये क्या? पहले तो मैं बस ही खरीदूंगा, सुपर बस। ओह नो! कितनी लंबी है। चलो दुकानदार से पूछते हैं। दुकानदार नमस्कार। ओह वाह! दुकानदार ये कितनी का है? 10। वो 10 का है, तब तो मैं इसे खरीद लूँगा। ओह नो! चलो चलो बस तुम मेरे पास चलो। कितनी लंबी है। ओह वाह! ये क्या? ये तो लग रहा है तितली है। पहले मैं तितली को भी खरीदूँगा। ओह नो! पहले मैं तितली को चला कर देखता हूँ। ओह वाह! कितनी अच्छी उड़ती है तितली। चलो मैं दुकानदार से पूछता हूँ, ये कितनी का है दुकानदार? 25 का? चलो तो मैं इसे भी खरीद लूँगा। चलो चलो तुम तितली मेरे पास चलो। दुकानदार के पास तो बहुत सारे खिलौने पड़े हैं। चलो चलो और मैं क्या खरीदूँ? ओह नो! ये क्या? ये तो पानी वाला टैंकर है। चलो मैं इसे भी खरीदता हूँ। ओह नो! ओह वाह! ये क्या? ये तो लगता है पानी वाला टैंकर। दुकानदार ये कितने का है? 10 का? चलो मैं इसे खरीद लेता हूँ।